नुक्ते की बात, बहुत सारे लोगों को छींकों का मसला आता रहता है। अगर आपको गर्मियों में छींकें आती हैं, यानी जब गर्मियां ख़त्म होने वाली होती हैं, जैसे अगस्त के अंदर हो सकती हैं, सितंबर में हो सकती हैं, या किसी गर्म कमरे में हो सकती हैं, जब भी आपको गर्मी के मौसम में छींकें आती हैं तो उसकी एक ख़ास दवाई होती है एलियम सिपा 200। एलियम सिपा के 5 कतरे आप रोज़ाना एक वक्त में ले सकते हैं। ये गर्मियों की छींकों की बड़ी ख़ास दवाई है। बहुत शुक्रिया।